हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। आज मेरा फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था ये पार्टी बॉक्स। आज मैंने रिसीव किया। अभी मैं दिखाऊंगा आप लोग को कैसे अनबॉक्सिंग करूंगा, उसका शुरू से अंत तक दिखा। अभी इसको खोलेंगे। ये कैमरामैन थोड़ा उसको दिखाइए। ये है, ओ ये देखिए, अभी इसको हम खोलेंगे। अभी हम उसको बजा के देखते हैं दौड़ रहा है कि नहीं। ये स्विच बोर्ड है और उसका इधर ये ऑन हो गया। हाँ, अभी चेक, हेलो चेक 1 2 3 नहीं आ रहे। हेलो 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 चेक। अभी हम उसको ये यूएसबी घुसा के हम बजा सकते हैं, उसको हम ट्राई करेंगे। यहाँ पर उसका यूएसबी है। USB mode हो गया है, उसको ये वाला साउंड है। एक नंबर है।